वेलकम बैक डियर स्टूडेंट्स। हमारा टाइपिंग टेस्ट जारी है। जी बेटा आप अपना तारफ़ करवा दें। जी मेरा नाम हाफिज अब्दुल्ला है। मेरा टॉप रो का टेस्ट है। टॉप रो का दूसरा टेस्ट है। बेटा एक सवाल आपसे पूछना है, आप हमें ये बताएं कि कंप्यूटर को किसने इन्वेंट किया है। चार्ल्स वेब। चार्ल्स बेबल। ठीक है, शाबाश। ठीक है बेटा, टाइप करना शुरू करें। स्कोर क्या है जी? 44। हाँ जी 44। बेटा इस हिसाब से आपका स्कोर 40 से ज़्यादा, 50 से कम, तो आपको 25 में से 20 नंबर दिए जा रहे हैं। ठीक है, शाबाश।